সো গাইস আজকে হচ্ছে ক্যাম্প ফায়ার হবে, তো ক্যাম্প ফায়ার সব কিছু রেডি করা হয়ে গেছে। তো কিছুক্ষণ পরেই ক্যাম্প ফায়ার চালু হবে আর স্টুডেন্টরা কালচারাল প্রোগ্রাম করবে সেখানে। उत्तर दक्षिण मैं अनुरोध करता हूँ हमारे मुख्य अतिथि राजेंद्र सर और सुमित सर से आने के लिए, ललित सर से। DDC Tilak sir with a welcome song. All of you give a big hand for Tilak sir. हमारा जिया आज हमें स्वागत का मौका मिला, छेड़ दी प्यार की सारे गम। वेलकम टू यू, वेलकम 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 टू यू, वेलकम टू यू, वेलकम टू यू। हर कुछ जानने का जो सुख आपके अंदर तैयार हुआ है वो सब शिक्षा यहीं से मिलता है। मैं उम्मीद करूंगा कि आने वाले दिन में जब आप अपने घर के, बस्ती के, शहरों के, गलियों के, हर गांव में आप लोगों का अपना अपना घर है और आप जब वहां पहुंचेंगे तो आपका ये 4 दिन का जो तजुर्बा है आप वहां पर शेयर कीजिएगा, आप अपने दोस्त से बताइएगा और आने वाले साल में और ज्यादा से ज्यादा इस किस्म का शिक्षा को लेकर आप अपने आप में माहिर होइए। তোমাকে সুরক্ষিত রাখার জন্য আর প্রকৃতির অদ্ভুত লীলা শুনবে। বড় বড় ডাল, বড় দা দিয়ে যখন তার উপর ঘাত প্রতিঘাত হয় তার ডালকে কেটে ফেলা হয়, আমরা লক্ষ্য করি বেচারা সেই গাছটি এই প্রকৃতির থেকে সমস্ত সরঞ্জাম নিয়ে তার ক্ষতকে সে রিপেয়ার করে এবং 1 মাস পর দেখা যায় যেখানে যে মানুষ আঘাত হেনেছিল ঠিক সেখান থেকে আবার নতুন ছোট্ট পাতা উঠছে, দেখা যায় না? তাহলে বুঝে নিতে পারো এই প্রকৃতি তার নিজের রক্ষার্থে সে তো আর ডাক্তারের কাছে যাচ্ছে না, যাচ্ছে কি? তার কাছে এতই শক্তি যে তার ক্ষতকে সে ভালো করে আবার সেখান থেকে নিয়ন্ত্রণ গতিতে সে কিন্তু ওখান থেকে আবার পাতা জন্ম দেয়। আর এই প্রকৃতির মাঝে আমরা রয়েছি, এই প্রকৃতিকে রক্ষা করার দায়িত্ব তোমাদের সবার, কারণ আগামী দিনে তোমরাই কিন্তু এই সমাজের হচ্ছে কর্ণধার। এখান থেকে অনেক কেউ কি হবে, লেখক হবে, শিল্পী হবে, মাস্টারমশাই হবে, দেশ রক্ষা করার যোদ্ধা হবে। আর সেটাকে কেন্দ্র করে আজ আমাদের দায়িত্ব, আজ আমরা এখানে এসে এটা আমাদের সামাজিক দায়বদ্ধ, কারণ আমরা সমাজের প্রতি সবাই ঋণী। আর এই দায়িত্ব পালন করার জন্যই কিন্তু আজ আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি, যেন আগামী দিনে তোমাদের সুশিক্ষায় শিক্ষিত করে আগামী দিনে তোমরা যেন এই সমাজকে ভালোভাবে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারো, ঠিক তো? এবং
এই যে প্রকৃতি যেটা রয়েছে, এই প্রকৃতিতে আমরা বারবার বলি গাছ কাটতে নেই, গাছ কাটতে নেই। গাছ কেন কাটতে নেই তার প্রত্যেকটাই যখন এই ধরনের কর্মশালা হয় বা এই ধরনের ক্যাম্পার হয় বা শুভ উদ্বোধনীর সময় আমি একটা কথাই বলি, এই হচ্ছে আমাদের জীবনদান। গাছ যদি না থাকতো আমরা জলের জন্য অভাবে আমাদের জীবন বিন্দু মাত্র বাঁচার কোনো অবকাশ থাকতো না। এইবার এর বিশ্লেষণটা তো অনেক বড়, যেটা আগামী দিনে অবশ্যই অন্যান্য ক্যাম্প ফায়ার গুলো হবে। আমরা একদম সংক্ষেপে বলি যে হচ্ছে একটি গাছ একটি प्राण, जल ही जीवन है और ये पेड़ जो पौधा जो है, ये पेड़ पौधा ही मिट्टी के नीचे जल का एक बहुत बड़ा भंडार तैयार करता है। आप लोगों के घर के सामने अगर पीपल का या बरगद का पेड़ है और बरगद और पीपल के पेड़ पे आदमी धर्म के रूप में वहां पूजा करता है, लेकिन वास्तविक सच ये है कि बरगद और पीपल का पेड़ अपने मिट्टी के नीचे इतना पानी जमा करके रखता है ताकि आपके अंदर, आपके घर के पास में जो कुआं वगैरह है वहां कभी पानी का कमी ना हो और आप लोगों को बचाए रखे। जो हमें बचाता है हम उन्हें क्यों नहीं बचाएंगे? जो हमें जीवन देता है हम उनको क्यों नहीं बचाएंगे? आने वाले दिनों से देखिएगा गांव बस्ती में गुलटीस जो होता है ना, गुलटीस नेपाली लोग बोलता है, कैटिस बोलता है, उससे पंछियों को मारता है। क्या करता है? पंछी को नहीं मारना चाहिए। अगर हम पंछियों को मार देते हैं तो हमारे देखोगे कि हमारे बहुत सारे गांव में छोटा छोटा बाजार बैठता है। बाजार बैठता है ना, गुदरी बाजार बैठता है ना, और उस गुदरी बाजार पे आप लोग देखोगे कि एक जगह माइक लेकर बोलता है कि शरीर में हाज खुजली के लिए रिंग डंग मलम आप लोग खरीद कर ले जाइए, बोलता है कि नहीं? और वो से वो क्रीम बेचता है। मैं आप लोगों को बता दूं कि जब जब पंछी का निधन होगा आपके शरीर में इस तरह का हाज और खुजली बहुत ज्यादा होगा, क्योंकि दिन भर ये पंछी हमें ना बताए बहुत सारे कीड़े मकोड़ों को खा जाता है और हमें सुरक्षित रखता है। গ্রাম থেকে শুরু করে যতজনের ভালো কাজ, যদি ভালো কাজ হয়ে থাকে এই স্যার অলওয়েজ তাকে হেল্প করে, ঠিক আছে? अच्छा सारे जन एक बारिश वाला क्लैप होगा, चलो एक हाथ ऊपर, बारिश वाला क्लैप पहले एक ओके, अभी बारिश आएगा, बारिश चलो स्टार्ट, बारिश अभी धीरे धीरे हो रहा है, बारिश अभी जोर से हो रहा है, बारिश अभी और जोर से होगा, 4 बारिश अभी और जोर से होगा, 5 अभी बारिश खत्म। मैं ओनर सर को रिक्वेस्ट करूंगा सर, Hey Raju.
একটা ড্রামা প্রেজেন্ট করছে যার নাম হচ্ছে নিউ জেনারেশন। ये सामने वाला मॉडल मैम बुढ़िया गिर गया। मैम बुढ़िया गिर गया। अरे बेहोश हो गया। क्या हुआ? क्या हुआ? ए क्या हुआ? क्या हुआ? में होगा सर। अच्छा अभी कैसा बोलना प्यार मोहब्बत प्यार मोहब्बत कोई बोल रहा है अपने पे प्यार मोहब्बत नाम से नहीं मतलब आपके लिए एक अब जाके कहीं हम सर पे ये केसरी रंग सजाया है। ऐ मेरी ज़मीं अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द से महफूज रही तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। मेरी ज़मीं महबूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे फीका न पड़े कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा तेरे खेतों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू। सरसों से भरे खलियान मेरे जहाँ झूम के भंगड़ा पा न सका आबाद रहे वो गांव मेरा जहाँ लौट के वापस जा न सका। ओ वतना में मेरे वतना में तेरा मेरा प्यार निराला था कुर्बान हुआ तेरी असमत पे मैं कितना नसीबों वाला था।
तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा है दिल की आरज़ू तेरा चांद हूँ मैं और चांद हमेशा रहता है तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा इतनी सी है दिल की आरज़ू तेरी नदियों में बह जावा तेरी फसलों में लहरावा इतनी सी है दिल की आरज़ू अच्छा, दार्जिलिंग से एक बहन आया यहाँ पे आप लोग को कुछ गाना गिटार से बजा के सुनाने के लिए, ठीक है? तो उसको हम एक गाना करके छोटा सा सब मिलकर, ठीक है? तो उसको हम छोटा सा एक गाना सुना के स्वागतम के लिए बोलेंगे कि सृष्टि राय आप आ जाइए, आते आते मेरा ये फटा बस गला से एक गाना सुनने, सब मिलके, ओके? जिंदगी सारा लारा मोटर गाड़ी माँ, जिंदगी सारा लारा मोटर गाड़ी माँ, देखने ले देखी जांसो, हेरने ले हेरी जांसो, बुझने ले बुझी जांसोनी। चलो सृष्टि, रेडी?
फुलेर फुल्यो बाँसमा चल्यो त्यो पारिता खेलमा तिम्रो र मेरो मन मिल्यो कान्छी आऊ बस काखैमा चाहिँदैन हिरा चाहिँदैन मोती चाहिँदैन सम्पत्ति मान्छेले खाने कोली कोल्यो आइ म त कान्छी तिम्रो छेउ सँगसँग हाँसखेल गरौँला फिर्तीको ढुङ्गा तराउला चाहिँदैन हिरा चाहिँदैन मोती चाहिँदैन सम्पत्ति मलाई चोखो माया दे मलाई चोखो माया देऊ জলু হ্যাপি সেক্রেটারি আগে খাচ্ছে তারপর সরবদা কোথায় ও বলে কি খাওয়াবি তো ভালো করে গোটাটা খেতে হবে চলবে না চেরি চেরি সরবদা ওই চেনটা খুললো তার বার্থডে আছে বাচ্চারা চেন সব ক্লোজ কেউ কোনো স্টুডেন্ট বের হবে না ওয়েলকাম টু ক্যাম্প পার্লার হালেলুয়া পার্লার আজকে ক্যাম্পে হচ্ছে লাস্ট দিন এনজয় করছি কিছুক্ষণ পরে হচ্ছে আমরা ক্যাম্প ফিনিশ করে বেরিয়ে পড়বো তো সকালের এনজয়মেন্ট প্রোগ্রামের মতন হয়েছে ক্যাম্প ফায়ার স্টেজের দরকার ছিল এক্সট্রা স্টেজও ছিল প্রোগ্রামে হয়ে যেত খালি ও ভালো ডান্স করে